Holi to all of you and today I'm not feeling well. बहुत ज़्यादा बुरा फील हो रहा है क्योंकि मेरी तबीयत सही नहीं लग रही है। टू बी ऑनेस्ट अब मैं बिल्कुल भी आज अच्छा फील नहीं कर रही हूँ। आज आपको दिख रहा होगा मेरे चेहरे से भी। तो आई डोंट नो, सुबह सिर्फ मैंने नाश्ता करी थी और सो गई। अभी जस्ट उठी हूँ सो के एंड आई एम नॉट फीलिंग गुड। पता नहीं क्या हो रहा है। एक तो पेट में बहुत दर्द हो रहा है, आई डोंट नो क्यों। शायद मैंने पकौड़े खा लिए थे और चाय पी लिया था खाली पेट, इसीलिए। पता नहीं क्या है, आज का ब्लॉग अच्छा क्यों नहीं बन रहा है। दिमाग ख़राब हो रहा है। मैं सोचती हूँ अच्छा बनाने को, जिस दिन ब्लॉग उस दिन ही बकवास बनता है। सो देखते हैं अभी पूरा दिन है क्या होता है। बट या तो मैं भी खेलने वाली नहीं थी, बट मेरे हस्बैंड ने मुझे ज़बरदस्ती, सोई थी उठा के मैंने मुझे रंग लगा दिया। आई डोंट नो वॉल्यूम अच्छी आ रही है कि नहीं। मैं बहुत धीरे बात कर रही हूँ। आई होप आपको सुनाई दे। बिल्कुल भी मैं आज अच्छा नहीं फील कर रही हूँ। देखिए मतलब मैं सोई हुई थी। मेरे हस्बैंड को कहीं और जाना है तो वो चाहते थे कि सबसे पहले मेरे साथ होली खेले तो ही वो कहीं जाए। तो उन्होंने मुझे ज़बरदस्ती उठाकर और लगा दिया रंग। सो हो गया होली, हो गया खत्म। बस यार ब्लॉग बना रही हूँ। मेरे तो मन सही नहीं लग रहा आज, पता नहीं क्या हो गया। कहाँ जाना है वैसे तुम्हें? ओके गाइस, सो आई डोंट नो, मैंने तो बहुत कुछ सोचा था बनाने का खाना, लेकिन देखते हैं कैसा मूड होता है, क्या होता है। मुझे बहुत ठंड लग रही है। अब सही हो रहा है। सही है, पता नहीं, मैंने इतना एक्सपेक्ट नहीं किया था दिल्ली में। मुझे लगा बिल्कुल गर्मी आ गई होगी, बट बहुत बहुत ज़्यादा ठंडी है दिल्ली में। आई कांट टेल यू। मैंने कुछ भी ना स्वेटर लाया खुद के लिए, ना मैंने अपने बेटे के लिए, और उससे बहुत अब मैं यही सोच रही हूँ कैसे होगा। बहुत ठंड है यहाँ पे, बहुत ज़्यादा। एक्चुअली ठंड नहीं थी, बट बारिश हुई है अभी। सॉरी, बारिश हुई है, इस वजह से थोड़ा ठंड बढ़ गया है। और तो यही रीज़न है। एंड आई नो आप सब तो अच्छी होली आपकी होगी। देखते हैं, पूरा दिन है। अभी 11 या 12 बज रहे हैं, शायद 11 ही बज रहे हैं अभी। तो अभी पूरा दिन है खेलने का। एंड अगेन हैप्पी होली गाइस, हैप्पी होली, बाय। तो अच्छा, आपको कुछ नहीं दिख रहा है तो मैं आपको दिखाऊं अच्छे से? अच्छा दिखाती हूँ। और अगर आप सोच रहे होंगे कि मैं किससे बात कर रही हूँ तो मैं आपको दिखाती हूँ। हा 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 हा, हर्षिता, ये रही हर्षिता। बोला हर्षिता हाय। हाय, बोला हैप्पी होली। हैप्पी होली। तो ये है हर्षिता, जिसे मैंने शायद दिखाया था कल। मेरी जेठानी है, उनकी डॉटर है ये, है ना? ओके चलिए, तो अब हम दिखाते हैं आपको गुलाब जामुन। गुलाब जामुन, हर्षिता आपको पसंद है गुलाब जामुन? हाँ पसंद है, कितना पसंद है, जोर से बोलो। बहुत पसंद है। बहुत। चलो हम बना रहे हैं, फिर आपको देंगे एंड खाएंगे। देखते हैं क्या क्या है खाने में, है ना हर्षिता? मैं तो रूम में ढूंढ रही थी। किसको ढूंढ रही थी रूम में? आपको। मुझे ढूंढ रही थी? अरे वाह, मैं तो किचन में हूँ। मतलब चाची को कुछ ज्यादा ही आजकल हर्षिता जो है ना मिस करती है। सो स्वीट ऑफ यू हर्षिता। देखिए अब हर्षिता कुछ ही देर में ये गुलाब जामुन खाएगी, है ना हर्षिता? क्योंकि बस ये जो रस है पूरी तरह से इसके नीचे डूब जाए और उसके अंदर रस सारा आ जाएगा, फिर हम खाएंगे, है ना? हाँ तुम खाएंगे। फिर मैं तो पूरे पेट भर के खाता हूँ, पूरे सारे। वेरी गुड खाना, क्योंकि मैंने अभी 2 पैकेट का बनाया है, ठीक है, इसलिए ज्यादा बनाया है। और खाएंगे हम। क्या खाएंगे? ओके
ओके गाइस, तो मैं बनाने के बाद आपसे मिलती हूँ। टिल देन बाय बाय। ओके गाइस, तो मैंने बहुत ज़्यादा होली नहीं खेला है, आप देख सकते हो। हर बार मैं इतनी एक्साइटेड होती हूँ बट हर बार मेरा प्लान फेल हो जाता है। एंड आई डोंट नो, मुझे होली इतना पसंद है फिर भी मैं क्यों नहीं खेलती हूँ, क्योंकि इस बार मैं बहुत ज़्यादा बीमार पड़ गई, इसलिए मैंने अच्छे से होली नहीं खेला। क्योंकि कल ही हम जस्ट दिल्ली पहुँचे हैं एंड थोड़ी सी नहीं, मतलब बहुत ज़्यादा थकान हो गई थी, क्योंकि कल तो बिल्कुल सो नहीं पाई एंड पैकिंग करने में ये वो सारा कुछ इतना ज़्यादा हो गया था। यहाँ पहुँचते पहुँचते काफ़ी लेट भी हो गई थी फ्लाइट हमारी, तो थोड़ा सा ये सारी प्रॉब्लम थी, इस वजह से मैंने थकान की वजह से मैंने ज़्यादा कुछ नहीं किया। और अभी जाके मैंने गुलाब जामुन बनाए, तो खाना ऑलमोस्ट मेरी मदर इन लॉ ने बनाया था। हालांकि वो भी बीमार थी, बट क्या कर सकते, किसी न किसी को तो बनाना है। सो या दैट्स इट। सो होप कि आपने अच्छे से होली खेला हो, आपका होली अच्छा हो। मेरा तो खास नहीं गया है, ऐसे ही अब जा रही हूँ थोड़ा खाना खाने का। मैंने सोचा है देखते हैं क्या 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 खा पाते हैं, क्योंकि गुलाब जामुन बनाते बनाते मैंने इतना खा लिया और मेरा अब मन नहीं हो रहा है, सही बताऊँ तो, खाने का। तो सब कुछ फैला हुआ है, पूरा घर फैला हुआ है तहस नहस, आप देख सकते हो पीछे भी। तो अभी पूरा गंदा हो रहा है और बस कैसे भी सब कुछ होली ख़त्म हो जाए शाम तक, फिर सारा साफ सफाई करना है, उसके बाद देखते हैं। और मेरे मुंह में चला गया इसका रंग, ये जो रंग है मेरे मुंह में चला गया था। सो डिस्गस्टिंग, बहुत ज़्यादा गंदा था। और देखिए मेरा बेटा मेरे से कितना देर तक दूर था, अभी एक्चुअली मेरे पास नहीं है, तो काफ़ी देर से मैं मतलब फ्री, तो अब मुझे अच्छा नहीं लग रहा है। थोड़ा देर भी हो जाता है तो मैं अपने बेटे के बिना नहीं रह पाती हूँ। और सो या अब जा रही हूँ, देखती हूँ मेरा बेटा कहाँ है, और फिर उसके बाद सो या इतना ही था होली में। एंड हो सकता है इसके बाद थोड़ा सा शूट करूँ। और हाँ, मैं आपको एक चीज़ और बता दूँ कि हो सकता है ये वीडियो मेरा आज मैं अपलोड ना करूँ, मे बी कल करूँ, क्योंकि आज का दिन पूरा थकान वाला ये वो, और पूरी इंजॉय करना चाहती हूँ मैं। ये नहीं एडिटिंग में लगे रहो, इस चीज़ में वो, आई डोंट वांट लाइक, तो ये सारी चीज़ें मैं नहीं चाहती हूँ। तो देखते हैं, हो सकता है ये वीडियो कल जाए। आई डोंट थिंक कि सही होगा कल जाना, बट हाँ कल ही होगा, ये कल वीडियो जाएगा। तो या अभी 2 वीडियोस और पेंडिंग पड़ी है और अभी तक उन्हें अपलोड नहीं किया। सो या बहुत जल्दी करूँगी, तो थोड़ी देर बाद मिलती हूँ मैं। ओके गाइस, तो आज के लिए इतना ही एंड नेक्स्ट वीडियो में आपसे मिलती हूँ। टिल देन बाय बाय।